नमस्कार, मैं हूं आशीष राव। लाइव टीवी समाचार लोकतंत्र की आवाज में आपका स्वागत है। अब रुख करते हैं कुछ अहम खबरों की तरफ। कर ले रहा खर्राटे। आपको बताते चलें कि उन्नाव जनपद विकासखंड हिलौली के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत चकसरैया के मजरे खैरताली में स्थित प्राथमिक विद्यालय में शिक्षा मित्र के पद पर तैनात शिक्षक पवन कुमार यादव मंगलवार को बच्चों को शिक्षा देने के बजाय धूप में कुर्सियां डालकर खर्राटे मार रहे थे और बच्चों का कहीं अता पता नहीं था। तभी उनसे पूछे जाने पर उन्होंने बताया कि ये तो मेरा रोज का काम है, मैं तो सोता हूं, जिसको जहां मन हो मेरी शिकायत कर सकता है। हम वैसे भी ज्यादा दिन शिक्षा मित्र की नौकरी नहीं करना चाहते थे और जब इस विद्यालय का हम अकेले ही कार्यभार देखते हैं तो जो मन हो वो करेंगे। यहां सहायक शिक्षक संतोष नंद हैं, वो भी तो विद्यालय में नहीं है, ना ही इंचार्ज शिक्षक श्रीकांत जी हैं। तभी उस विद्यालय के प्रधान शिक्षक श्रीकांत को 3 बार फोन लगाया गया, लेकिन उनका फोन नॉट रीचेबल जा रहा था। सहायक शिक्षक पवन कुमार के सोने की जानकारी जब हमारे संवाददाता रमेश चंद्र यादव ने एसडीआई अशोक कुमार सिंह को दी तो उन्होंने जांच कराकर सहायक शिक्षक पवन कुमार के ऊपर कार्रवाई की बात कहकर फोन को रख दिया। अब देखना यह होगा कि खर्राटे मारने वाले सहायक शिक्षक के ऊपर एसडीआई अशोक कुमार सिंह क्या कुछ कार्रवाई करते हैं। आखिर करेंगे भी तो क्या, क्योंकि ऐसे भ्रष्ट शिक्षक जो शिक्षा व्यवस्था को खुलेआम पलीता लगाते नजर आ रहे हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार ऐसे भ्रष्ट कार्यों में एसडीआई अशोक कुमार सिंह भी लिप्त हैं। अब देखना यह होगा कि ऐसे सहायक शिक्षक के ऊपर क्या कुछ कार्रवाई होती है या फिर मामले को यहीं दबा दिया जाएगा। रमेश चंद्र यादव की रिपोर्ट।